बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब जी हमारी वैक्सीन ख़त्म हो गई है। आखिरी चूज़ा है ये। 455 चूज़े हमने पकड़े हैं और जिनको वैक्सीन लगाई है ये आखिरी चूज़ा है। इसको हम वैक्सीन लगाने वाले हैं। ये जी अभी इनाम साहब इसको जी वैक्सीन लगाएंगे। ये 455 हो गए हैं जी। इसकी वैक्सीन जो है जो इस जगह लगती है जी, एग्जैक्ट देख लें एक दफ़ा फिर। ये जो चूज़ा है इसका सर मेरी तरफ है और इसके जो ये आर पार करनी है जी ये सुई। ठीक है जी, ये इसको वैक्सीन हो गई है। 600 चूज़ा मैंने डाला था जिसमें से 455 चूज़े रह गए हैं 35 दिन के बाद। तकरीबन 150 चूज़ा जो है ना मर चुका है और 455 चूज़े जो है बाकी रह गए हैं। ठीक है जी, अब हम बहुत थक हैं। अब हम शिकंजी पीते हैं जिसको पंजाबी ज़बान में शरबत कहते हैं। ठीक है जी, ओके जी, अल्लाह हाफ़िज़।